बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम करते हैं आपको डेविड नाहिद में। तो जी आप सब कैसे हैं? मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के फज़ल व करम से आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और ये देखें जी उम्मे फरवा आई हैं और उनका फरमाइश है जी, उनकी फरमाइशी प्रोग्राम हम पूरे करते हैं कि उन्हें बना के दें जी फ्रेंच फ्राइज़। तो हमने जल्दी से जी कॉर्नफ्लोर था वो डाला और थोड़ा सा रीमा को थोड़ा सा मिर्च डाली और मैंने उम्मे फरवा के लिए ज़बरदस्त से जी हमने फ़्रेंच फ्राइज़ बना दिए। तो बस बच्चों की जो ख्वाहिशें होती हैं छोटी छोटी पूरी कर दिया करें। तो बस ये आज का दिन जो हमारा स्टार्ट हुआ है तो बस इसी तरह से स्टार्ट हुआ है। उम्मे फरवाई उनके साथ बस हम लोग खेलते मज़ा करते इंजॉय करते। अच्छा एक बात को उम्मे फरवा आजकल इतना कुछ घर में बनाती हैं ना, ये देखें ये बना रहे हैं। इसके बाद हमने क्या किया जी, लंच में अपने हमारे घर आ गई थी अरवी, वो हमने छीली जल्दी से अरवी चिकन हमने कहा चलें बना लेते। समझ ही नहीं आती डेली क्या बनाएं क्या ना बनाएं। हमने अरवी चिकन और साथ बना लिए थे बॉयल राइस। तो मैं बात करती हूँ उम्मे फरवा की। तो जी इस एज की बच्चियाँ ना, आपको पता जो किसी को देखती हैं वो करने की कोशिश करती हैं। तो हमारे घर जो कुछ वो बनता है या बना रहे होते हैं बच्चे या मेरी बेटी बना रही होती है तो ज़ाहिर बात उससे बड़ी है, वो जब देखती है उसको उसका भी दिल चाहता है वो जाके वो घर में बनाती है वो चीज़ें, यानी कि वो नेट पे भी जो चीज़ें देखती है वो भी चीज़ें बनाती है और बहुत कुछ उसको बेक करना आ गया। तो यानी कि 10-12 साल की 11 साल की बच्चियाँ अगर बना लेती हैं ना तो बड़ी बात होती है। आजकल तो बहुत से लोग होते हैं ना, शौक ही नहीं होता बच्चों को, बहुत सी जगहों पे शौक होता है। और कभी कभी ऐसा होता है ना, ज़ाहिर बात है चीज़ें आपको पता ख़राब भी हो जाती हैं, वेस्ट भी हो जाती हैं और उसको मामा से डांट भी पड़ जाती है। वैसे छोटी है तो वो कहती है चूल्हे के आगे ना जाया करो, लेकिन वो चूल्हे का काम भी करने का उसको बहुत ज़्यादा मेरी तरह शौक़ है और बेकिंग का भी बहुत ज़्यादा शौक़ रखती है कि कुछ ना कुछ बेक करती रहूँ। 1-2 बार ऐसा वक्त थी मामा बड़े गुस्से में उठी हैं, उससे कुछ बेकिंग की हुई थी तो उसकी मामा मुझे बता रही, कहती है मैं बड़ी गुस्से में उठी हूँ मारने की उससे, लेकिन जब वो केक लेकर आई चॉकलेट केक तो कह रही कि हम दोनों मिनट ये खा रहे हैं और समझ ही नहीं आ रही कि इतना टेस्टी बनाया और परफेक्ट केक, इसको मारना क्या था, हमने तो कुछ भी नहीं कहा उसे। तो मैंने कहा वाकई वो उसको बहुत ज़्यादा शौक़ है ना तो बना लेती है। तो अब जी आज वो हमारे घर आई तो देखा जी, उससे पहले उसने वीडियो देखी थी, मेरी बेटी ने बनाया था जी वो केक, सॉरी वो पिज़्ज़ा बनाया था। तो बस जी आज फिर उसने और मिलकर जी मेरे बेटे ने मैं चिकन टिक्का पिज़्ज़ा बनाया था, वो भी आपके साथ हम शेयर करते हैं जी। पहले मैंने कहा जल्दी से जी बना लेती हूँ कबाब। असल में कबाब बने हो ना घर में तो फिर मैं बेफ़िक्र रहती हूँ कि अभी अम्मी की कहीं चली गई या नहीं भी कहीं कुछ ऐसा बनाए तो बच्चे फिर ये करते हैं कबाब निकालते हैं, कुछ सैंडविच बना लेते हैं, कुछ भी बना लेते हैं, यानी कि ठीक है पराठे के साथ भी खा लेते हैं, रोटी के साथ भी खा लेते हैं। तो ये देखिए जल्दी से मैंने बस चिकन दाल बना के बिल्कुल ईजी वाला बनाया। बच्चों ने कहा था मामा स्मोक वाला बनाना, तो मैंने कहा चलो जी स्मोक वाले कबाब बनाएंगे हम लोग। तो बस जी वही बैटर उसका जो था गरम मसाला वगैरह डाल के जैसे सब बनाते हैं, जैसे मैं डेली बनाती हूँ, आपके साथ कई बार शेयर कर चुकी हूँ। चिकन और यहाँ पे चने की दाल पीस के मैंने जल्दी से जी बस ये एक आधा कोयला मंगवाया और कोयले का मैंने दे दिया इसमें स्मोक। फिर उसके बाद मैंने इसमें नमक मिर्च और हरा मसाला डाला। पहले स्मोक देती हूँ उसके बाद मैं सारा वो डाल देती हूँ और कभी कभी हरा मसाला भी डाल देती हूँ पहले और फिर स्मोक दे देती हूँ और फिर ये होता है कि अंडे बाद में डालती हूँ, ठीक है जी। तो ये मैंने जल्दी से बस ये इसी तरीके से, और पीसना भी इतना आसान है ना ये शामी कबाब बनाने चिकन के। इसको 2 हैमर से करते हैं, वही जो होता है क्या कहते हैं उसे, लंगड़ी डंडे में कर ले, चाहे मैं तो उसी कुकर में बनाती हूँ, उसी कुकर में 2-3 ऐसे करके वो करती हूँ डंडे से। तो ये देखें बिल्कुल आराम से इसका बैटर बन जाता है, कोई इसमें वो नहीं होता कि आपको चॉपर निकाल रहे हैं आप चॉपर में कर रहे हैं। इसी कुकर में एक ही कुकर में बन रहा है, इसी को धोना पड़ेगा आपको, कोई आपको बर्तन नहीं ढेर होते। और बनाना भी इतनी ईजी रेसिपी मैंने आपको दे दी है, बिल्कुल ईजी वे में बनाया मैंने, ठीक है जी। और मैंने इसमें एक आधा लेमन भी डाला, लेमन से ज़रा टेस्ट अच्छा हो जाता है, ठीक है जी। स्मोक से लेमन से इन चीज़ों का टेस्ट थोड़ा सा ना चीज़ों को चेंज किया करें, ठीक है ना, क्योंकि ज़ाहिर बात है वही हम अपने पेरेंट्स वाली पुरानी और इनके जो है ना चीज़ें वही नहीं लेके चलनी, कुछ अपनी भी यानी कि क्रिएटिविटी डालनी है ज़रूर, ठीक है। तो ये देखें मैंने देखा रोटी नहीं थी घर में तो मैंने ब्रेड रखी है और ब्रेड के ऊपर मैंने ये देखें जी कोयला रख के स्मोक दिया और इतना प्यारा, इतने मज़ेदार सा इसका यानी कि फ्लेवर प्यारा, कह रही इतना टेस्टी सा फ्लेवर आया था ना। तो बच्चे खुशी खुशी खाते हैं, बल्कि इतनी खुशी खुशी खाते हैं कि दूसरे दिन ही ख़त्म हो जाते हैं। तो कबाब तो मैं तकरीबन हर दूसरे दिन तीसरे दिन बनाती हूँ, जबकि लेंथी प्रोसेस है, हर बंदा हैरान होता है, लेकिन मैं लेंथी प्रोसेस में इसको मैंने बिल्कुल ईजी कर दिया। अच्छा 2 अंडे डाल लेती हूँ, 1 किलो चने की दाल है, आधा किलो चिकन है तो आधा किलो डाल लें, आपके पास 1 पाव है तो आप 1 पाव ही डाल लें। बच्चे वैसे दालें तो नहीं खाते तो थोड़ा सा आप ऐसे डाल लें ना तो फिर बच्चे खा लेते हैं। तो मैं बिल्कुल ईजी में, ये देखें जी जूसर चलने लगा है, आपको आवाज़ तो नहीं डिस्टर्ब करी, ये देखें जी। फिर मैंने बस ट्रे में जमाया जल्दी से और टुकड़ियों की तरह मैंने इस तरह से कट लगाया, फ्रीज़र में रख दिया। इस तरह से होता है तो बनाना आसान, टाइम सेविंग भी हो जाता है कि टाइम मतलब एक कबाब जो बनाना पड़ता है तो बेहतर है। मैं सारा बैटर इसमें फैलाया, कट्स के निशान लगाए, फ़ौरन जी बन जाता है। फिर इस तरह से बच्चों ने जो सैंडविच बनाने, सैंडविच में रख लेते हैं अपने आराम से, और बर्गर वगैरह कुछ भी बनाना बच्चों को बहुत मज़े का बन जाता है। चीज़ घर में होती है और फिर ये होता है तो फिर बच्चे रख के बना लेते हैं अपने लिए।
अच्छा, आज हमारी पिंडी में हो रही है धड़ाधड़ बारिश। कहाँ कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं आप लोग, तो आप लोग बताइए कि आपके शहर में भी बारिश हो रही है। हमारे पिंडी में तो ऐसी धड़ाधड़ बारिश हो रही है कि क्या कहने। और मौसम हुआ वह हसीन, शुक्र है अल्लाह पाक का कि गर्मी का तोड़ हो गया। बस अल्लाह पाक रहमत की बारिश दे और बस यही होता है। और मैं फरवाई में ये देखिए जी कैसे कैसे अपने पोस्ट बना के पिक्स बना रही हैं। तो बस उम्मे फरवरी हमारे घर ही होती हैं। आपको पता है, मैंने बताया ना कि मेरी ही लाडलियाँ बस खुश होती हैं, एंजॉय करती हैं। ये देखिए उम्मे फरवा ने मोइस के साथ मिलकर कितने मज़ेदार सा चिकन टिक्का पिज़्ज़ा बनाया इन्होंने। ये देखें जी, उम्मे फरवा को हर चीज़ माशाल्लाह बनाने आती है, बहुत कुछ बना लेती हैं वो। लेकिन मैं ये कहती हूँ छोटी है तो मैं इसे समझाती रहती हूँ, अभी बेटा आप किचन में ना जाया करो, इलेक्ट्रिक को ओवन को ना। ये कि मामा बाबा अगर सो रहे हैं तो वो सुबह सुबह भी उठ के बना लेती हैं कुछ ना कुछ। कभी कुछ कभी कुछ, कभी रसमलाई बना रही हैं। अब ये नहीं पता कभी परफेक्ट बनती है कभी कैसे। सारी बात है, बच्चा है, आपको पता है चीज़ें ख़राब भी होती हैं, फिर मामा से डांट भी पड़ती है। लेकिन मैं आप सब लोगों को कहूँगी कि प्लीज़ अपने बच्चों को सख्ती ना किया करें, थोड़ी सी चीज़ें उन्हें दे दिया करें। कुछ चीज़ें जैसे केक वगैरह, चलें जी थोड़ा सा आटा दे दिया, आटे में प्रैक्टिस कर लो घर में। लेकिन हर वक्त मतलब बच्चों को अगर हम मारेंगे, इस तरह करेंगे, तो फिर इस तरह से बच्चे ज़िद्दी भी हो जाते हैं और वो काम छुप के करते हैं। तो बेहतर है तो उनको थोड़ा सा दे दिया करो। तो मैं तो यही कहती हूँ, मैं फरवा की मामा को भी ये कहती हूँ कि चलो जी, वो अब वो थोड़ा बहुत देती हैं उसे, कि बजाय पहले सख्ती करती थी, अब सख्ती नहीं करती, अब दे देती हैं कि चलो मैं फरवा बना लो। तो बच्चे ऐसे बनाते हैं, कभी उनसे चीज़ें परफेक्ट बन जाती हैं, कभी नहीं सही बनती, कोई ऐसी बात नहीं, फिर करते करते आ जाता है बनाना। लेकिन इंटरेस्ट तो उनका हो जाता है ना, एटलीस्ट के घर का किचन का काम करने में एक्सपर्ट हो जाते हैं। उस एज में बच्चे, मैं भी उसी एज में थी, उम्मे फरवा से बल्कि और भी छोटी थी ना, 8-9 साल की, तो मैं यही कुछ करती थी किचन में, सारे बहन भाई को बना के देना, खिलाया पिलाया। अम्मी जैसे घर से गई, और बहन भाई की अलग बात है, मेरी शिकायतें भी लगा देते थे, फ़ौरन ही खा पी के मुकर जाते थे, अम्मी जी बाजी ने ये किया वो किया। और जिसको सबसे ज़्यादा देती थी ना, जिस बहन को, वो सबसे पहले बताती थी। तो बस ऐसा होता है ये बहन भाइयों में, यही तो बस याद करने के दिन होते हैं। तो ये देखें जी, ये लोग, ये उम्मे फरवा और ये मोइज़ क्या कुछ कर रहे हैं जी। ये चिकन टिक्का पिज़्ज़ा बना के खुद ही कट किया इन्होंने, खुद ही खाया इन्होंने, मज़ा किया। अच्छा मेरे पास लेकर आए। वैसे मुझे पिज़्ज़ा बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, लेकिन बच्चे बनाते हैं, टेस्ट करवाते हैं, तो मैं टेस्ट कर लेती हूँ। तो अच्छा खासा बना लिया था मोइज़ ने, उम्मे फरवा ने भी। और ये देखिए मैंने कबाब बना के मैं आपको दिखा रही, इतने मोटे मोटे अच्छे खासे बन गए थे। तो ये कि अपने 2-2 स्लाइस में रख लेते हैं बच्चे, जैसा बच्चों ने खाना बना लेते हैं। तो मैं तो ईज़ी वे में बना लेती हूँ, जल्दी, गर्मी बहुत ज़्यादा है, हब्स बहुत है, तो किचन में इतना टाइम नहीं लगा सकते, लिहाजा इसी तरह से स्प्रेड करें। आप लोग टुकड़ियों में काटें, कबाब हो गए रेडी। ये हैं जी जेंसी कबाब, ठीक है जी। तो ये हमारी थी आज की रेसिपी। आप लोग भी बताइए, आप लोग भी ऐसे ही करते हैं, इसी तरीके से चीज़ों को आसान करते हैं। ये वही अम्मी वाली रेसिपी है कि एक एक कबाब को लेके गोल गोल हाथों से कर करके एक एक पैटी बनाने में बड़ा टाइम लगता है। तो ये तो फ़ौरन ही बन जाते सारे, यूँ ट्रे में डाले, फैलाए, इसको कट्स लगाया, फ्रीज़र में रखा। और ये देखें जी फ्रीज़ हो गया, हमने शॉपर में निकाल के रख दिया। कोई डब्बा है, कॉटन है, कुछ भी चीज़ है आपके पास, उसमें डाल के आप लोग इसको सेव कर दें। तो ये आप लोगों के घरों में अगर चल जाए, मेरे घर तो सिर्फ 2 दिन की मार होती है, क्योंकि बच्चे शाम में डेली बर्गर ये वो, कभी सुबह भी, आजकल गर्मी है तो बस ऐसे ही करते हैं, सैंडविच ये वो जो भी बना लेते हैं। तो बस ये थी हमारी आज की वीडियो। कैसी लगी आपको कमेंट में बताया करें, और चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर कर दिया करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर भी कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन अल्लाह हाफिज़।